अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू वैंस गोट फार्म फैसलाबाद। ये मैं आज अपने फार्म पे आया हूँ सेकंड टाइम में। तो कुछ डेवलपमेंट्स जो हैं वो रहती थी, अभी वो जारी हैं। तरपालें वगैरह जो हैं वो लगने वाली थी, तो ये अभी प्रॉपर जो है वो तरपालों का काम हो रहा है। ये भाई छोटे जो हैं आमर, वो खुद से जो है इसको लगा रहे हैं। साथ में ये कुछ पार्टीशंस हमने की हुई हैं। इसको अभी हम रिसेंटली जो है इनिशियल स्टेज पे हमने इसको 2 पार्ट्स में जो है वो तकसीम किया है। एक ये वाला एरिया है, ये देखें, और दूसरा जो है वो ये वाला एरिया बनता है। तो अभी नेक्स्ट हमारा प्रोग्राम है कि ये वाला एरिया जो है इसको हम अपने ब्रीडर्स के लिए जो है वो इसकी फेंसिंग करवाएंगे। और फेंसिंग के लिए जो है वो मटेरियल आ चुका है, जैसे ये शायद आपको नज़र आ रहा हो, लोडर में जाली वगैरह, प्लस उधर वेल्डर्स जो हैं वो अपना काम कर रहे हैं। ये डेवलपमेंट्स हो रही हैं। और ये वाला एरिया जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ब्रीडर्स के लिए, इसमें 2 टंकियाँ बड़ी नज़र आ रही होंगी। ये एक्चुअली हमारे फीड पर्पज़ के लिए हैं। इसमें हम अपना बैक्टीरिया तैयार करेंगे फीड के लिए, और साथ में शीरा और 1-2 और चीज़ें हैं हमने खुद से अपने रिसर्च वर्क से जो है वो तैयार किए हैं। तो वो इंशाल्लाह ये फीड हम इधर खुद से जो है ना वो कुछ जो है इसमें TMR के साथ जो है वो ऐड करेंगे। ये आज फार्म पे खड़ा हूँ। हमारे इधर कुछ डेवलपमेंट्स हो रही हैं, तरपालें लग रही हैं, कुछ पार्टीशन का सिलसिला जो है वो चल रहा है। ये 2 ब्रीडर्स हैं मेरे, इनका मैंने इंट्रोडक्शन देना था। इसमें ये लेफ़्ट साइड पे मेरे जो है वो फरहान साहब के फार्म का ब्रीडर है। ये बच्चा है अभी 9 माह का। और ये राइट साइड पे जो है ये 2 दांत में है, और ये भी क्वालिटी में बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और इसको जो है हमने सेकंड ऑप्शन पे रखा हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन हमेशा से यही रहेगा हमारा